नमस्ते दोस्तों, मेरा यूट्यूब में आपका फिर से स्वागत है। तो मेरा यूट्यूब में मैं आज आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट के साथ में आपके साथ में हूँ। बहुत से बार जेसीबी का जो हाइड्रोलिक्स है या कोई भी हाइड्रोलिक मशीनरी जो होती है उसमें एक आवाज़ आता है, बहुत थोड़ा ज़ोर से आवाज़ आता है। जब हम लीवर ऑपरेट करते हैं तो भी बहुत से बार आवाज़ आता है। तो नॉइजी हाइड्रोलिक सिस्टम, इसके बारे में ये वीडियो है। जैसे ही आपका लोग ऑपरेशन करते हैं या मशीन चालू करते हैं तो बहुत से बार एक अनइवन आवाज आता है हाइड्रोलिक सिस्टम से। हम लोग परेशान होते हैं, आवाज पंप का है किसका है। तो ये आवाज जो है ये किस वजह से आता है और उसमें क्या करना चाहिए, तो इसके लिए ये वीडियो मैंने बनाया है। सबसे पहला कि अगर आपकी टंकी में ऑयल कम हो तो ऑयल कम होने की वजह से, अगर हाइड्रोलिक टैंक में ऑयल कम है तो जब भी पंप सक करता है तो उसमें से बहुत से बार आवाज आता है। दूसरी चीज ऐसा है कि जब हम लोग मेनली एस्केवेटर वाल ब्लॉक यानी कि पीछे का जो वाल ब्लॉक होते हैं उसके लीवर हम लोग जब करते तो बहुत ऐसा ज्यादा आवाज आता है, कर कर बोल के आवाज आता है। तो ये जो आवाज है, इस आवाज जो होता है मेनली कि इसको पूरा ऑयल सप्लाई नहीं होता है और ये ऑयल सप्लाई नहीं होने के कारण भी ये वाल ब्लॉक जो है वो आवाज करने लग जाता है। सबसे मेन पहले जब भी सिस्टम आपकी आवाज करती है तो आपको सबसे पहले देखना है हाइड्रोलिक टैंक में ऑयल कम है या नहीं। तो आवाज अभी बहुत सारे तरीके के होते हैं मशीनरी में। तो कई बार कुछ फेल्योर की भी आवाज होते है, तो वो पहले आपने देखना है। अगर इंजन में आवाज आ रहा है तो इंजन में देखना है, ट्रांसमिशन में आ रहा तो ट्रांसमिशन में देख रहा है। लेकिन हाइड्रोलिक में जब आवाज आता है तब क्या करना है, तो इसके बारे में ही ये मैंने आपको बताया अभी। तो सबसे पहले आपको हाइड्रोलिक ऑयल लेवल देखना है। ये जो पूरा सिस्टम है, इस सिस्टम में अगर कहाँ से एयर अगर जाता है, मान लो कई होस पाइप नॉर्मल लीकेज होता है और वो सक का होस पाइप हो तो उसमें से ऑयल बहुत से बार रिटर्न आता नहीं है, तो उसमें से एयर सिस्टम में चला जाता है। या कहीं इसके ऊपर के जी 10 ऑयल सील्स है, एस्केवेटर वाल ब्लॉक, इसके ये अगर खराब हो गया तो भी एयर लेने लग जाता है सिस्टम। तो सिस्टम में अगर एयर है तो एक बड़ा पाइप आप खोल के थोड़ा नॉर्मल उसमें से एयर निकाल लीजिए, थोड़ा जस्ट मशीन का स्टॉप केबल खींच के मशीन पे नॉर्मल सेल्फ मारना है तो एयर कहीं से भी कौन से भी पाइप से पूरा सिस्टम का एयर निकल जाता है और बाद में आप चला के देखिए। थर्ड थिंग जो है, ये जो हाइड्रोलिक टैंक है इसके ऊपर ब्रीदर होता है। अगर ये ब्रीदर किसी कारण क्लॉग हो गया यानी कि वो चोक हो गया है, बंद हो गया, खराब हो गया, तो उसी के कारण भी सिस्टम कभी कभी आवाज मारती है, मशीन आवाज मारने लगती है हाइड्रोलिक की। तो वो भी आप लोगों को देखना है। और ये सब अगर आवाज नहीं भी तो भी आप लोगों को देखना है। अगर ये चीज आप देखते हैं तो मशीन का आवाज आपका 100% कम हो जाएगा। बहुत से बार लोग क्या करते हैं, मशीन में कभी कभी 32 नंबर का ऑयल कंपनी ने बोला होता है और ये लोग ऑयल जो है टैंक में 46 नंबर का ऑयल डाल देते हैं, 68 नंबर है, यानी कि विस्कोसिटी हाई वाला, कम वाला नहीं। अगर तुम कम विस्कोसिटी वाला ऑयल डालेंगे सिस्टम आवाज नहीं मारेगी, लेकिन कम विस्कोसिटी वाला अगर आप लोग ऑयल डालते हैं तो आपका सिस्टम जो है उतना टॉर्क नहीं देंगे, उतना ताकत नहीं देगी। हाई विस्कोसिटी से टॉर्क मिलेगा जरूर, लेकिन सिस्टम आवाज बहुत से बार करने लग जाता है। इंजन का जो स्पीड है ये स्पीड ज्यादा हो गया तो भी सिस्टम आवाज करने लग जाती है। तो आपको इंजन का स्पीड देखना है, ब्रीदर आपको चेक करना है, ब्रीदर अच्छा है या नहीं। वो ये सबसे भी मेन और एक प्रॉब्लम है कि आप लोग इसे अगर कई होस पाइप जो है आपका, जो स्टील होस पाइप है मेनली, कई बहुत सारे मशीनरी में स्टील होस पाइप होते हैं। अगर वो स्टील होस पाइप कहाँ पे अगर लग जाते हैं, मशीन के बॉडी को अगर लगता है तो भी सिस्टम में आवाज आता है और इस सिस्टम में आवाज आने से ये प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। तो आपको देखना क्या है कि अगर वो पाइप कहीं पे मशीन के जो चेसिस है या किससे डायरेक्टली कनेक्ट नहीं है, ये भी आपको देखना है। तो इन सारे वजह से सिस्टम आवाज मारती है। तो आपको ये जरूर जरूर देखना है कि सिस्टम आवाज मारते टाइम ये मैंने जो आपको सब चीजें बताई, ये आप लोगों को
100% चेक करना है और आपके मशीन को अच्छी तरीके से रखना है। तो प्लीज़ ये वीडियो आपके दोस्तों तक जरूर पहुंचाएं। थैंक यू।